पांडे इलेक्ट्रॉनिक्स में आप सबका स्वागत है। ये स्ट्रेंजर का PVT 701। इसमें प्रॉब्लम ये है, इसमें आवाज़ कम आ रहा है। मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए, मैंने वॉल्यूम को जो है पूरा बढ़ा दिया है, लेकिन इसका लेवल जो है यहाँ तक आ रहा है, जो कि वॉल्यूम जो फुल कर देने के बाद इसका लेवल यहाँ तक आना चाहिए, जो कि नहीं आ रहा है। देखिए, मैंने ये बेस ट्रेवल और मिड जो है पूरा बढ़ा दिया है, लेकिन फिर भी आवाज़ यहाँ तक आ रहा है। अगर आवाज़ ज़्यादा आता तो ये लेवल यहाँ तक आता। मैंने इसको खोला है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। चलिए देखते हैं फॉल्ट कहाँ पे है और उसको कैसे ठीक करना है। इस फॉल्ट को ढूंढने के लिए हमको AI का पैनल जो है खोलना पड़ेगा। तो मैं पहले इसको खोल लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि फॉल्ट कहाँ पे है। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको खोल दिया है। देखिए फ्रेंड्स, ड्राइवर बोर्ड से यहाँ पे एक वाइट कलर का वायर आया हुआ है, जो ऑडियो का वायर है। तो हमको यहाँ पे ऑडियो चेक करना है, हमको यहाँ पे सिग्नल देखना है। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको चेक किया था। ये जो वायर है, ये ग्रे कलर का और वाइट कलर का जो ड्राइवर बोर्ड से आता है सिग्नल के लिए, मैंने यहाँ पे चेक किया था तो सिग्नल सही आ रहा था। और ये वायर डायरेक्ट इस बोर्ड में गया है और ये बोर्ड से एम्पलीफाई होके थोड़ा सिग्नल जो बूस्ट हो जाता है और ये वॉल्यूम के बीच वाले पॉइंट पे आता है। यहाँ पे जो दो ट्रांजिस्टर लगे हैं, ट्रांजिस्टर से होके इस वॉल्यूम के बीच वाले पॉइंट पे आता है। इन दोनों ट्रांजिस्टर को सप्लाई देने के लिए यहाँ पे 330 ओम्स का रेजिस्टेंस लगा था, तो शायद किसी ने चेंज किया था उसको। तो यहाँ पे 330 किलो ओम्स का रेजिस्टेंस लगा दिया, जिस कारण ये आवाज़ जो है कम कर रहा था। तो मेरे पास 330 ओम्स का रेजिस्टेंस है, मैं उसको लगाता हूँ और उसके बाद फिर देखते हैं आवाज़ थोड़ा बढ़ा है कि नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसमें रेजिस्टेंस लगा दिया है। अब इसको ऑन करके देखते हैं सिग्नल जो है बढ़ा है कि नहीं। मैंने इसको ऑन कर दिया है। देखिए, अब सिग्नल जो है यहाँ तक आ रहा है। एक छोटी सी मिस्टेक की वजह से ये एम्पलीफायर सही से वर्क नहीं कर रहा था। मैं इसको फिट कर देता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ बजा के। अभी मैं आपको इसको बजा के दिखाता हूँ। पहले इसका लेवल यहाँ तक आता था, अभी आप देखिए, और अभी आप देख सकते हैं Trouble test completed. Now feel the bass.
completed. Now close your eyes and feel the vocal. अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।